नमस्ते, हैंडफुलमाइंडफुल.com में आपका स्वागत है। ये नवजात शिशुओं, बच्चों और बड़ों के लिए सर्दी और खांसी के घरेलू उपचार की वीडियो सीरीज का सेकंड पार्ट है। इस वीडियो में मैं 6 महीने से 1 साल तक के बच्चों के लिए जिन्होंने सॉलिड फूड लेना शुरू कर दिया है, सर्दी और खांसी से राहत के लिए 3 घरेलू उपचार बताऊंगी। इस वीडियो सीरीज के पार्ट 1 में मैंने 6 महीने तक की उम्र के बच्चों के लिए 5 होम रेमेडीज शेयर की थी। पार्ट 1 में बताई गई होम रेमेडीज 6 महीने से ऊपर के बच्चों और बड़ों सभी के लिए यूजफुल हैं। शुरू करने से पहले इन बातों का ध्यान रखिए, ये मेडिकल एडवाइस नहीं है। हालांकि ये उपाय मैंने खुद आजमाए हुए हैं और बच्चों के लिए पूरी तरह से सुरक्षित हैं। जहाँ भी घी को एज एन इंग्रेडिएंट बताया गया है, वहाँ कोशिश करें कि देसी गाय या A2 घी का यूज करें। ये सभी घरेलू उपचार हैं और विजिबल रिजल्ट्स दिखने में 2 से 3 दिन तक का समय लग सकता है। आपको एक बार में किसी भी एक ओरल रेमेडी का ही यूज करना है। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर 1, हल्दी और बादाम वाला दूध। इसके लिए एक पैन में 1 चम्मच घी धीमी आंच पर गर्म करें। अब इसमें 1 चुटकी हल्दी और आधा चम्मच पिसा हुआ बादाम पाउडर डालकर थोड़ा भून लें। अगर आपके बच्चे ने अभी सॉलिड फूड लेना शुरू किया है या उसके दांत नहीं हैं, तो बादाम का बहुत महीन पाउडर बनाएं ताकि वो गले में अटके नहीं। अब इसमें 1 कप दूध मिलाएं। जब दूध उबलने लगे तो गैस बंद कर दें और गुनगुना होने पर इसे अपने बच्चे को पिला दें। यह रेमेडी सर्दी, खांसी और चेस्ट कंजेशन से राहत दिलाने में काफी फायदेमंद है। नंबर 2, ड्राई फ्रूट पाउडर। 1 चम्मच बादाम, काजू और पिस्ता या अपनी पसंद की कोई भी मेवा और आधा चम्मच अखरोट लें। ज्यादा क्वांटिटी में अखरोट मिलाने से कड़वा स्वाद आ सकता है, इसलिए ऐसा करने से बचें। सभी ड्राई फ्रूट्स को मीडियम आंच पर बिना घी या तेल डाले भून लें। जब ये ठंडे हो जाएं, तो इनका पाउडर बना लें और एक एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लें। इस पाउडर को यूज करने के लिए 1 कप गुनगुने दूध में 1 चम्मच पाउडर मिलाकर अपने बच्चे को पिला दें। आप इस ड्राई फ्रूट पाउडर को बड़ी क्वांटिटी में पीस के स्टोर कर सकते हैं, लेकिन उतना ही पीसें जितना लगभग 1 महीने तक चले, नहीं तो ये खराब भी हो सकता है। नंबर 3, गाय के घी या A2 घी में बने ट्रेडिशनल इंडियन फूड आइटम्स। घी अपने कई बेनिफिट्स के लिए सदियों से जाना जाता है और उनमें से एक सर्दी और खांसी से राहत दिलाना है। इसे यूज करने का सबसे अच्छा तरीका है देसी घी में तैयार ट्रेडिशनल इंडियन फूड आइटम्स जैसे कि आटे के लड्डू, बेसन के लड्डू, हलवा या शीरा का सेवन करना। ये सब घी को इस्तेमाल करने और सर्दी के लक्षणों से राहत पाने के लिए काफी कारगर हैं। घी कफ और छाती में जमाव को दूर करने में काफी मदद करता है। पार्ट 1 में बताई गई होम रेमेडीज के साथ साथ इस पार्ट में बताई गई तीनों होम रेमेडीज आप 1 साल तक के बच्चों के लिए आराम से यूज कर सकते हैं। इन नुस्खों को आजमाएं और रिजल्ट्स मेरे साथ शेयर करना न भूलें। अपने अगले वीडियो में मैं बड़ों और 1 साल से ज्यादा उम्र के बच्चों के लिए होम रेमेडीज के साथ साथ होम्योपैथी रेमेडी भी शेयर करूंगी। ये होम्योपैथी रेमेडी छोटे बच्चों से लेके बड़े सभी यूज कर सकते हैं। आप हैंडफुल माइंडफुल को फेसबुक, इंस्टाग्राम और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो कर सकते हैं और मेरे ब्लॉग www.handfulmindful.com पर जाकर इस वीडियो सीरीज की कंप्लीट ई बुक फ्री में डाउनलोड करना ना भूलें। सभी लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते। हैप्पी पेरेंटिंग।